हेलो गाइस, आपका हमारे ब्लॉग में स्वागत है। वीडियो देखने के धन्यवाद। आज हम दिखाए हैं आपको बादशाह पुल में रिपेयरिंग चल रही है ना पुल की। देखिए छाएं लग रही हैं, कंप्लीट होगा। देखिए भी लोग आया वीडियो में जो जरूर बताएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। एक तो ये लगा बाकी है, अभी धीरे धीरे कंप्लीट हो जाएगा। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।